Hello friends, welcome to our channel Kids Learning Palace. If you have not subscribed to our channel, then please subscribe it by pressing bell icon so that you can get our upcoming videos. Today's topic is A to Z phonic sound for kids. Phonic sound. Phonic sound होता है हर अल्फ़ाबेट की हिंदी साउंड, जिसकी हेल्प से बच्चे फोनिक साउंड सीखते हैं। बच्चों को इंग्लिश सिखाने से पहले फोनिक साउंड क्लियर करने होंगे। फोनिक साउंड बच्चों को आएंगे तो इंग्लिश पढ़ना बहुत इजी हो जाएगा उनके लिए। जैसे 2 लेटर वर्ड्स, 3 लेटर वर्ड्स, जो कि हमारे अपकमिंग वीडियोस में आपको मिल जाएंगे। ये वर्ड्स वो ईजिली पढ़ पाएंगे। Now we start. A. A का फोनिक साउंड होता है ए। एप्पल। बी का फोनिक साउंड होता है ब। बॉल। सी का फोनिक साउंड होता है क। कैट। डी का फोनिक साउंड होता है ड। डॉग। ई का फोनिक साउंड होता है ए। एलिफेंट। एफ का फोनिक साउंड है फिश। जी का फोनिक साउंड है ग्रेप्स। एच का फोनिक साउंड है हॉर्स। आई का फोनिक साउंड है ई इंसेक्ट। जे का फोनिक साउंड है जग। के का फोनिक साउंड है काइट। एल का फोनिक साउंड है lion। एम का फोनिक साउंड है monkey। एन का फोनिक साउंड है नेस्ट। ओ का फोनिक साउंड है ऑरेंज। पी का फोनिक साउंड है पैरेट। क्यू का फोनिक साउंड है क्वीन। आर का फोनिक साउंड है रैबिट। एस का फोनिक साउंड है सन। टी का फोनिक साउंड है टाइगर। यू का फोनिक साउंड है अम्ब्रेला। वी का फोनिक साउंड है
व व व वैलन। डब्ल्यू डब्ल्यू का फोनिक साउंड है व में ह का साउंड आता है व वॉच। एक्स का फोनिक साउंड है कस बॉक्स। वाई का फोनिक साउंड है याक। जी का फोनिक साउंड है zebra। Thank you for watching our video.